हेलो फ्रेंड्स, मैं शेफ़ अशोक। तो आज मैं शेयर करने जा रहा हूँ आपके साथ लहसुनी मुर्ग टिक्का की रेसिपी, जो बहुत ही जूसी और टेस्टी होता है खाने में। तो आप भी सीखें लहसुनी मुर्ग टिक्का बनाना और वीडियो को देखें लास्ट तक। तो चलिए, ये लिए चिकन थाई। चिकन टिक्का हमेशा थाई का यूज़ होता है क्योंकि ये जल्दी पक जाता है और जूसी रहता है। इसमें डालेंगे बहुत सारा गार्लिक चॉप, जिंजर गार्लिक पेस्ट, लेमन जूस और सॉल्ट। अभी हम इसकी करेंगे फर्स्ट मैरिनेशन। इसको मिक्स कर लेंगे। फर्स्ट मैरिनेशन तो करते हैं ताकि इससे हमारा चिकन जूसी रहता है और सॉल्ट का टेस्ट अंदर तक चला जाता है। तो चलिए, इसको 20 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। अब तैयारी करते हैं हम मैरिनेशन की। तो ये लिए हमने पैन, उसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल और इसमें थोड़ा सा चॉप गार्लिक मस्टर्ड ऑयल की स्मेल को जल्दी ख़त्म कर देता है। गार्लिक को हमने ब्राउन नहीं करना है, तो अब गैस को कर दीजिए कम। इसमें डालेंगे हल्दी, ये करेगी कलर का काम। होटलों में कलर का यूज़ नहीं किया जाता है। इसमें डालेंगे बाइंडिंग एजेंट, ये है बेसन। तो गैस को चाहे आप बंद ही कर दीजिए, नहीं तो आपका बेसन जल जाएगा। तो इसको हिलाते रहें ताकि बेसन जले ना। तो चलिए, इसको एक बॉल में निकाल लेंगे। तो ये हमने बॉल में निकाल लिया। इसमें डाला हमने 1 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल और इसमें 2 चम्मच डालेंगे हैंग कर्ड, जिसको हम एक मलमल के कपड़े में छान के रख लेते हैं। इसमें डाला धनिया पाउडर और जीरा पाउडर और थोड़ा सा तंदूरी गरम मसाला। थोड़ी सी टच करेंगे इसमें देगी मिर्च पाउडर। अभी हम इसको बराबर मिक्स कर लेंगे। इसको हम तब तक फेंटेंगे जब तक हमारा मसाला क्रीम की तरह टेक्सचर ना हो जाए और दही के दाने ख़त्म ना हो जाए। इसमें डाला स्पाइसी बन के लिए ग्रीन चिली चॉप और गार्लिक चॉप। आप ग्रीन चिली पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। तो चलिए, इसमें लास्ट में ऐड करेंगे सॉल्ट और मैरिनेट किया हुआ चिकन लेंगे। थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम लेमन जूस। तो इसको फिर से हम मैरिनेट करके 20 मिनट के लिए रख देंगे फ्रिज के अंदर, ताकि मसालों का फ्लेवर इसके अंदर तक आ जाए और अंदर से जूसी और सॉफ्ट रहे। तो ये 20 मिनट के बाद निकाला है चिकन को, देखिए। अब इसको लगाएंगे हम तंदूर के सरिये में। सरिये को हम बोलते हैं स्क्यूअर। तो चलिए, चिकन को हम लगाते हैं। देखिए, ऐसे लगाएंगे चिकन को। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है चिकन लहसुन टिक्का बनाना। तो ये हमने स्क्यूअर पे लगा दिए हैं 6 पीस। अब इसको करेंगे ऊपर से कोटिंग, ताकि चिकन को पूरा ढक देंगे ताकि चिकन जले ना। तो चलिए, अब इसको रोस्ट करेंगे। तो इसको हम डालेंगे अब तंदूर के अंदर। 12 से 15 मिनट के हमारा ये चिकन पक जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये देखिए 10 मिनट के बाद इसका कलर कैसा हो चुका है। तो चलिए, अब इसको एक बार निकाल लेते हैं और इसके ऊपर लगाएंगे बटर। इसको बोला जाता है बास्टिंग। ये की हमने बटर की बास्टिंग। इससे हमारा चिकन जूसी रहेगा और हार्ड नहीं होगा। तो इसको 2 से 3 मिनट और अंदर सेकेंगे, अभी रोस्ट करेंगे। तो अब स्मोक देने का टाइम आ गया। इसके ऊपर से डालें बटर और तंदूर का ढक्कन कर दे बंद। तो स्मोकी फ्लेवर आएगा इसमें, बहुत ही टेस्टी। तो फ्रेंड्स, देखिए, हमारा चिकन जला भी नहीं है, कोटिंग भी अच्छी है और जूसी भी है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा हुआ तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, इसके ऊपर डालेंगे लास्ट में थोड़ा सा बटर, थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा चाट मसाला और इसको टॉस कर देंगे। तो चलिए, अब इसको करते हैं सर्व प्लेटर में। तो ये जो हमने लच्छे बना रखे हैं, ये इसकी मैरिनेशन बची थी, उसी से तैयार कर रखे हैं। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में और खाने में उतना ही टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक यू, बाय।